अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे अदरक की बर्फ़ी। ये ऐसी बर्फ़ी है जो सर्दियों के मौसम में आपके और आपके फैमिली के लिए बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं बनाना। अदरक की बर्फ़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पे 200 ग्राम अदरक ली है, जिसे हमने छील लिया और अच्छी तरीके से धोकर ले लिया है। हमें मोटा अदरक लेना है जिसमें धागे नहीं रहे। ये एकदम अच्छा सा स्मूथ अदरक है। जो छोटा लंबी लंबी सी गांठें होती है वो अदरक हमें नहीं लेना है। अदरक को हम छोटे पीसेस में कर देंगे। पूरी अदरक को देखो मैंने छोटे पीसेस में कर लिया है। हमें इसका साइज़ देखो इतना रखना है। अदरक हमें काट लिया। हम इसे एकदम बारीक अच्छे से पीस लेंगे। इसको हम पीस लेंगे। देखो अगर थोड़ा दरदरा है तो हम इसे और बारीक करने के लिए 3 चम्मच दूध डालेंगे। ये अदरक का एकदम बारीक पेस्ट हमने बना लिया। पैन गरम कर लेते हैं। 1 चम्मच घी डाल देंगे। मेल्ट होने देते हैं और ये अदरक का पेस्ट पैन में डाल देंगे। अदरक को हम 3-4 मिनट भून लेंगे। इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे। इससे इसका तीखापन थोड़ा कम हो जाता है। अदरक को हमने दूध के साथ पीसा है, इससे भी इसका तीखापन कम हो जाता है। आप चाहे तो इसे पानी के साथ भी पीस सकते हैं। हम इसको 3-4 मिनट अच्छी तरह भून लेंगे। 3-4 मिनट हमने भून लिया। इसमें से अच्छी सी खुशबू आ रही है और ये थोड़ा गाढ़ा भी लग रहा है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। 1.5 कप चीनी डाल देंगे हम और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। फ्लेम मीडियम कर लेंगे। अदरक और शुगर मिलके जो मिक्सचर बना हुआ है वो काफ़ी पतला लग रहा है, लेकिन हम इसे ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे। ये मिक्सचर अच्छा गाढ़ा हो जाएगा। हमें जब तक पकाना है जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। मैंने 10 इलायची छील के अच्छे से पीस के डाल दिया। ठंडा होने के लिए रख देंगे और चेक करेंगे। हम इसे उंगली पे चिपका के देखेंगे। ये अभी तार की तरह लग रही है। हमें अभी इसको बर्फ़ी के टाइप में जमने वाला बनाना है। इसे हम और पकाएंगे, फिर और एक टाइम चेक करेंगे। देखो ये देख के भी लग रहा है कि ये जम गई है। हम अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद। अब हम लेंगे एक प्लेट में हम डालेंगे घी। उसको अच्छी तरह फैला लेंगे। इसमें डालेंगे पूरा जो हमने पेस्ट बना के रखा था वो डाल के अच्छी तरह फैला लेंगे। इसको अच्छा सा शेप दे देंगे और इसके कट लगा देंगे। ये 10 मिनट में जम जाती है। मैंने 10 मिनट के बाद ही कट लगाया था। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। सर्दी, खांसी, ज़ुकाम सबके लिए, जो गले में ख़राश होती है उसके लिए ये बहुत बेस्ट रेसिपी है। बहुत अच्छी तरीके से सेट हो गई है। देखिए हम कितने आसानी से इसे तोड़ पा रहे हैं। बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।